तो हेलो दोस्तों, चलिए हम दिखाते हैं पंखा का वायरिंग कैसे बैठाते हैं। न्यू वायरिंग तो आप लोग देखते रहिए। इस तरह से आराम आराम से पूरा ठोकने पे आसानी से बैठता है, एक ही बार में नहीं, आराम आराम से। तो उसके बाद से इसको भी वैसा ही ठोक के बैठा देंगे। आप लोग देखते रहिए हमारा वीडियो, लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए।